हेलो गाइस, आज मैं एक अमेजिंग प्रोडक्ट का रिव्यू देने वाली हूँ जो हमारे काम को बहुत आसान बना देता है। इसमें डेली वेयर के छोटे छोटे कपड़े या कलर छोड़ने वाले कपड़े आसानी से धुले जा सकते हैं। ये एक ड्राइंग बास्केट है, इसमें कपड़ों को आसानी से सुखाया भी जा सकता है। यह प्रोडक्ट एक सेमी ऑटोमेटिक मशीन की तरह काम करता है।